मौसम साहब भी खड़े हैं जनाब। मौसम साहब इंजॉय करने हो पहले हम तुम कहे हो देखो इन्होंने जो है ना पूरे मोहल्ले की लकड़ियां इकट्ठियां करके इन्होंने आग लगाई हुई है। Assalamu alaikum everyone. Today we're heading to a place where they're gonna have a very large fire, and continuing with that very large fire, we call it a bonfire. And with that there's gonna be lots of different fireworks, but you guys must be wondering why we do this. Well, some guy 400 years ago in the 1600s tried to blow up Parliament, and you might be wondering why. Well, and basically he was a Catholic, Guy Fawkes, and King James at the time didn't give Catholics rights. He treated them very badly. I believe he was a Protestant himself and didn't like Catholics, and this guy tried to blow up Parliament but failed. And now usually they have a scarecrow in the bonfire which represents Guy Fawkes, and we burn him showing how he failed, and we let off fireworks because whilst he tried to blow up Parliament, he placed gunpowder and basically invented fireworks. So very cool. मौसम किधर आए हो? मौसम किधर आए हो? To the bonfire night. बच्चों के साथ नाइट आउट, मौसम, मादी, जाफर अली और शहरबानो किधर आए हो? शहरबानो स्कैड है, इस वक्त डर रही है। ये देखें, ये इन लोगों का एक जनाब ओकेजन है, इसके ऊपर ये अपनी इंजॉयमेंट कर रहे हैं। देखो ये सारा जो है ना ये कौंसिल अरेंज करती है, लोकल कौंसिल, और वहाँ पर देखो इन्होंने आग का भी बंदोबस्त किया हुआ उधर। कुदर आए हो माड़ा बच्चा, कितने कितने था छने वाला दसो, इसने हिस्ट्री से पता है? On bonfire night, he was trying to kill the king, and in the
ये देखो लोग अपनी हल्की फुल्की एंटरटेनमेंट के लिए बाहर निकलते हैं और नाइट के रात का वक्त का जो है ना फ़ायदा उठाकर ये चीज़ें बेचते हैं। देखो हाउ मच इज दिस सर? It's 10 pounds, man. It's 10 pounds. And this one sir? 8. देखो ये नॉर्मली ये चीज़ें मेरे ख्याल में 2 पाउंड या 3 पाउंड की मिलने वाली हैं, तो इस ओकेजन की वजह से ये इधर 10-10 पाउंड की बेच रहे हैं, 8-8 पाउंड की बेच रहे हैं। तो इनकी भी मौजें लगी हुई हैं इधर। अक्सर लोग कहते हैं जी कि पाकिस्तानी जब कोई ईद हो या कोई फेस्टिवल हो तो प्राइसेस बढ़ा देते हैं। ये सिर्फ पाकिस्तानी नहीं है, ये हर जगह की सिचुएशन ऐसी ही है। चलो मादी, तो आगे हम जहाँ आपको लेकर जा रहे हैं वहाँ पे लकड़ियों का ढेर लगाकर इन्होंने आग लगाई होती है। उसके ये 2 फ़ायदे हैं। एक तो ये बेशुमार जगहों की लकड़ी होती है जो इन्होंने डिस्पोज ऑफ करनी होती है, उसको जो है ना वो जला देते हैं। और दूसरा ये अपना जो है ना ओकेजन सेलिब्रेट कर लेते हैं, यानी कि एक टिकट में 2 मज़े। तो आगे चलकर उसकी हिस्ट्री भी आपको बताते हैं कि ये आग क्यों लगाते हैं इधर। देखो यहाँ पे आग लगाई हुई है इन्होंने, और ये दुनिया देखो इधर कितने जनाब लोग बाहर निकले हुए एंजॉय करने के लिए। बेशुमार बच्चे बड़े आए हुए। ये रोड के ऊपर ये खड़े कर दिए ताकि पार्क ना करें तो बंदे। देखो इन्होंने जो है ना पूरे मोहल्ले की लकड़ियां इकट्ठियां करके इन्होंने आग लगाई हुई है। और ये इन्होंने रस्सी लगाई हुई है ताकि यहाँ से आगे नहीं जाना जी। ये देखो सेफ्टी के लिए। स्टिल ये देखो फायरवर्क्स यानी कि शुरुआत चल रही हैं। जाफर उत्ते साड़ी ऑडियंस की दसो भाई कि आग लाने नहीं था, इन्होंने को लकड़ियां ज्यादा हो गई तो आग लाने नहीं, क्या वजह? I don't know why they put a fire on. हाँ क्या लाने? I only know why they did fireworks. They do fireworks because this guy called Guy Fawkes didn't like the king of his time as he put down his religion, so he tried blowing up the parliament buildings with gunpowder. So instead of succeeding in that, we now use the gunpowder for fireworks. देखो सर्दी भी काफ़ी है। सर्दी काफ़ी ज़्यादा है, टोपी ऊपर करने की कोशिश की है लेकिन नहीं, ये काफ़ी ज़्यादा है। ग्लव्स भी काफ़ी हैवी काम कर रहे हैं, जैकेट, क्योंकि सर्दी है। आग की हीट तो फील कर रहे हैं हम, लेकिन स्टिल सर्दी है। शहरबानो भी आई है। शहरबानो नाच सुनाओ, नाच सुनाओ। मोहम्मद हबीबी से बोलो ना, हबीबी या मोहम्मद से। ओके मोहसिन साहब भी खड़े हैं जनाब। मोहसिन साहब इंजॉय करने हो पहले? हाँ तुम कहे हो? तुम मोहसिन साहब नो? तुम कहे हो? You only Mohsin.
ये मोहसिन साहब, मादी साहब भी खड़े हैं जनाब। तो तुम मादी साहब नो, मादी हो या मादी साहब हो? बहुत हो। Oh, look, you can see the fire going light on each time. तो जो हमारे पास इंफॉर्मेशन थी हमने आप लोगों को दी है। अगर आप लोगों के पास इससे कोई बेहतर इंफॉर्मेशन हुई तो कमेंट बॉक्स आपके पास है, ज़रूर उसमें लिखना, ताकि उसका फ़ायदा हमें भी होगा, हमारी नॉलेज में इजाफा होगा और हमारे देखने वालों के नॉलेज में भी इजाफा होगा। हमें दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। तकरीबन आधे से ज़्यादा रोचडिल जो है ना इधर आया हुआ है। ये देखो दुनिया। I feel so cold. Let's go under. ये आगे इन्होंने लगाया हुआ है कचरा इकट्ठा करने के लिए। अब ट्रैक्टर आपको नज़र आएगा जी सही तरीके से। ये देखो टायर इसके, ये आगे वाले टायर हैं। हमारे पाकिस्तान में जो है ना वो टायर आगे वाला डिफरेंट होता है, लेकिन ये इसका आगे वाला टायर है और ये है इसका पीछे वाला टायर। सिमिलर ट्रैक्टर है लेकिन ये थोड़े से जो है ना वो जदीद। देखो ना ये अंदर इसकी हीटिंग भी होती है, इसकी विंडो किस तरह के। Everything's without window inside.